पॉइंट हमारे क्या करने चाहिए आपस में, बीप करने चाहिए। और अगर बीप नहीं कर रही तो इंटरनली लाइन कैसी है, हाँ ब्रेक। चेक करो, उस साइड लगाइए, उस साइड लगा लो, बात एक ही है, जीरो वैल्यू का है। इससे उस साइड लगा दो, रजिस्टर के उस साइड आ रही है भाई बीप। तो ये लाइन कैसी है, इंटरनली ब्रेक। एक बार यहाँ भी टच करा दो, यहाँ से भी दिखा दो, नहीं आ रही, ठीक है। तो अब इस कंडीशन में ये बोर्ड नहीं बनेगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि पॉइंट इसके अंदर है। अगर ज्यादा किनारे होते तब तुम यहाँ से हल्का सा स्क्रैच कर लेते, देखो ये है हल्के हल्के दिए गए हैं। ये वाला बॉल अगर होता तब यहाँ से जंपर निकाल लेते।